अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे कि आपको पता है आज ये बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए होंगे। आप सोच रहे होंगे कि जी इतने लोग कैसे इकट्ठे हो गए हैं, क्या मसला है, क्या परेशानी है, कोई मेला है, कोई फंक्शन है। तो प्यारे दोस्तों, ये अकबर हमारा भाई है, इसने जो है नई पुरानी गाड़ियों का शोरूम बनाया है। आप मेरी वीडियो में देख सकते हो जी, माशाल्लाह शोरूम से ना। तो ये तमाम दोस्त इस खुशी में इकट्ठे हुए हैं और खैरियत वगैरह है ना जी, खैरियत वगैरह भी कर रहे हैं और अपनी एडवर्टाइज भी कर रहे हैं। तो ये वीडियो में जो है तमाम दोस्त, हाँ जी वकार को भी लाए ना जी, ये वीडियो में तमाम दोस्त नज़र आ रहे हैं। वकार आपका नाम है ना जी, वकार और ये अपना अकबर, ये दोनों पार्टनर हैं। और आप सब दोस्तों से ये दरख्वास्त करते हैं कि आप लोग दुआ करें कि इनका कारोबार भी चमके। और इसके अलावा अगर किसी भी दोस्त को जो है ना वो गाड़ियाँ चाहिए, पुरानी या नई गाड़ियाँ, तो वो भी वो ख़रीद सकता है। ये आप मेरे कैमरे में देख सकते हो, ये गाड़ियाँ खड़ी हैं जनाब जी, पुरानी भी नई भी, मोटरसाइकिल वगैरह भी हैं। मोटरसाइकिलों का भी काम है ना आपका जी, मोटरसाइकिल रक्शे जो भी है। नंबर अपना बता दें भाई। नंबर वो लिखा हुआ नहीं, आपने ज़बान नहीं बताएं। 0303 हाँ जी 60 73 399 जी। आपका क्या नंबर है भाई? पूरा जी 86 चलें जी, बहुत शुक्रिया। ये तमाम तर दोस्त बैठे हुए हैं यार, ढोल शोल बजाओ ना, को पता चले ना कि मतलब है कि रौनक मेला है। आप तो बैठ गए हो, शादी में आए हो, फंक्शन में यार, और नहीं बजाते रहे तो थक गए हैं बड़े जल्दी ना। जरा ढोल शोल मारी रखना। हाँ जी अंदर भी जावांगे, सारा दिखाऊंगे। हाँ तेरे वाली मार देना, माशाल्लाह शोरूम जी। ठीक हो? खैर खैरियत थी। वालेकुम सलाम। कोई सा बेटा बेटा प्रोग्राम है तो इधर से ही नहीं। हाँ क्या? मैं आ गया। नहीं आ गए हो तो संभाशो, बिल्कुल ज़रूर आए हो। इंशाल्लाह हुण अगे वाली वीडियो बनाने कुछ आपने छोड़ना वाली मेरा अल्लाह जितनी जो हाजिर में मौला सब के अल्लाह एक खुशी रहमत है मेरा औलाद में रिज़्क़ के हलाल और सिद्ध के मुताबिक अल्लाह रिज़्क़ के हलाल अल्लाह इनकी ईमानदारी और इस्तिक़ामत से नाज़िल करता है। अल्लाहुम्मा रब्बना अफ़्रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। अल्लाहुम्मा रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमल नसीर। अल्लाहुम्मा रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वसल्लल्लाहु तआला अला हबीब खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन आमीन। जल्दी तो आओ, पार्टी गर्मी बड़ी है साहब वोट वोट के पहले जाम रहा है गर्मी जाम लगती है।
यार कौन आया नच के बजा ते घूम के बजा पता लगे ढोलियां एक मिनट छुट्टी जाते हाँ लाया भुल जाना लड़ाई हुई